थैंक यू। हाँ, इतने साल मेरा साथ देने के लिए। तुझे लास्ट गणपति तो याद है ना? मुझे तो ऐसा लगा था कि मोदक तो गए, पर तूने बचा लिया। अब होने को कौन टाल सकता है? ऊपर वाले की मर्जी है और इतनी अच्छी प्राइसेस हैं कि तू भी बोलेगा अंजलि गो फॉर इट। ठीक है ना? बाय। इंडिया बोल रहा है पुराने को बाय और शुभ स्वागत कर रहा है नए इलेक्ट्रॉनिक्स का। रिलायंस डिजिटल का दमदार 5% कैशबैक ऑफर। There is a bit of Ganesha in every new beginning.